यार शुरुआत में तो कम से कम अच्छे सवाल पूछो ना। ये तो सैड सैड सवाल है यार, इसका मैं बाद में जवाब दूंगा, पहले अच्छे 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 सवाल ये पूछ सकती हूँ कि सर आपकी हंसी इतनी खूबसूरत कैसे है, वो कौन सा टूथपेस्ट लगाते हैं? I'm really excited कि ये फिल्म आ रही है। हाँ नहीं, see the thing is that we took some time to, since as you said that it's a loved film, the Fukrey first part, so we made sure that we don't come out with anything and take people for granted. So हमने स्क्रिप्ट पे काफी टाइम लिया, मी एंड विपुल द राइटर। सो अभी जवाब नहीं दे पा रहे, आपने उसको इतनी उनकी तारीफ कर ली बिगनिंग में उनके हंसी के बारे में, मैं क्या बोलूं? अब्सॉर्ब इट, अब्सॉर्ब इट। हां नहीं तो बस यही है, ये यही जवाब है कि वी वांटेड इट टू बी स्पेशल, वी वांटेड इट टू बी डबल द फन एंड डबल द मजा, सो दैट्स व्हाई वी टुक डबल द टाइम टू मेक इट। एंड फुकरे 3 की डिमांड हो उसके बाद। अरे चलो यार, जब सवाल का बारी आएगी तब बोल। बाबा जी से पूछो तुम पहले के फुकरे 3 कब आने वाली। बाबा जी होगी, बाबा जी ने बोला हुआ है। रितेश सर आपसे एक सवाल है कि बहुत अमेजिंग चेक, बहुत अमेजिंग रिस्पॉन्स है ट्रेलर का, एंड ऑब्वियसली एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाती हैं, और इस साल जितनी सारी फिल्में निकली हैं सबके साथ ऑफ कोर्स एक्सपेक्टेशंस होती हैं। विद दिस व्हाट डू यू थिंक आर द एक्सपेक्टेशंस ऑफ द पीपल, आर दे गोना बी मेट विद, हाउ इज what is going on in your head right now as far as Fukrey Returns is concerned? You know, of course, first of all, good evening everybody, thank you for coming. Yeah, I mean of course the expectation is exactly like what I mean, I think we all, matlab jinhone pehli film dekhi thi, they really liked it, they enjoyed it, and the feedback loved we got it, yeah, loved it. And hame us time we had no idea ki we are going to make a sequel, but I think the when all of them started writing feedback, especially when it started coming on TV, you know, because theater mein, it was a new film that time, so there was not that much footfalls, but I think the love for it grew even more. And when it started coming on TV, suddenly on our timelines, because of social media, it started coming like, you know, we want to know more about these characters, they had invested in them, they loved them. So that's when we spoke to Mrig and said, why don't we think about taking this story forward? And Mrig was very clear that if I do something with it, it has to be organic where the story travels. So he came up in a few months with the script, and when we read it, we felt satisfied on reading that, okay, there's justice being done to the to part one. Not reading, sorry. On his narration, because Mrig bahut hi acha narrator hai. I think at the end of this, main usko bolunga puri script aap logo aaj narrate kar lewe. But it's always happened with Mrig. जब भी वी गेव हिम सम चेंजेस और फीडबैक, वी वुड नेवर आस्क हिम टू मेल अस द फीडबैक, से यार आप वापस आइए और फिर से नरेट करिए। सो या वी वर वेरी हैप्पी विथ व्हाट हैपेंड विद द जर्नी इन फुकरे रिटर्न्स, एंड वी फेल्ट सैटिस्फाइड दैट ओके देयर वाज अ सर्टेन हंगर टू व्हाट दीस कैरेक्टर्स कुड डू, एंड वी स्टेड ट्रू टू दैट, यू नो। सो द फिल्म हैपेंस 1 year लेटर, सो व्हेन यू सी द फिल्म इट इज टेकन 4 years टू मेक, बट इट इज एग्जैक्टली अ ईयर लेटर इन टू द लाइव्स ऑफ द प्रिंसिपल कैरेक्टर्स एंड what happens. So basically we're going to have a mad, yeah, like even more mad time with Fukrey Returns on the 15th of December. Chucha, this sawal is for you. You've become synonymous with Chucha, and a couple of girls, we were just having a chat last night and we were like, acha trailer laga ye wo. Pata hai, sari puri film mein se na mera favorite character Chucha hai. So there's so many women out there who are actually, who want you, but you want boli Punjaban. So I want to ask you, with this film, और इतना जो पागलपन आपने क्रिएट किया है पूरी दुनिया में, दहशत फैलाई है, व्हाट डू यू वांट टू से अबाउट द कैरेक्टर, व्हाट एग्जैक्टली आर वी गोना एक्सपेक्ट आउट ऑफ यू? फर्स्टली गुड इवनिंग एवरीवन, आई थिंक सब मैनर्स दिखा रहे हैं, एक सेकंड, गुड इवनिंग एवरीवन। अब ये मॉरल साइंस की क्लास शुरू होने वाली है चूचा, बट ऑब्वियसली जैसे आई डेब्यूट विद फुकरे, एंड जो चूचा है वो इट्स वन ऑफ द मोस्ट लाइक लवेबल कैरेक्टर्स for me as well, because it's very difficult to play firstly, and the amount of love we've all have got because of Fukrey, it's just beautiful. Aur rahi baat pyar ki, to pehli se leke dusri tak jo ek tarfa pyar ki taakat hai bholi ke liye chucha ki taraf se, wo matlab badhti jayegi, aur I think ek tarfa pyar ki taakat isse zyada nahi ho sakti, and so yeah, it feels good here, and it feels really really nice to play the part again, to become chucha again on screen, and to be with everyone and perform. So yeah. Yeah, it's such a mad house. Like, सच में कभी-कभी लगता है कि आप लोग पिकनिक कर रहे हैं या फिल्म बना रहे हैं? पिकनिक। आओ कभी सेट पे पता चले। रिचा चड्ढा, दिस सवाल इज फॉर यू। पिछली बार वाला जो डायलॉग है वो तो अब तक बहुत ही फेमस है, दल्ली हूँ दल्ली हूँ दल्ली, हाँ दल्ली हूँ मैं। बट दिस टाइम यू कम बैक विद अ वेंजेंस, आप जेल में थी, आप वापस आई हैं। इस बार ये फुकरे जितने सारे हैं, इनका क्लास कैसे लेने वाली है, इनकी केस कैसे लेने वाली है आप?
बता दूं मैं बता दूं पिक्चर हाँ मैं देख रही हूँ स्पॉइलर अलर्ट क्या तो देखो वो घायल शेरनी की तरह जेल से निकली है तो बदला तो बनता है क्योंकि बहुत सताया है मेरे धंधे बंद करवाए हैं मुझे रोड पे ले आए हो क्या लगा तुम्हें छोड़ दूंगी मुझे तो लगा प्यार दोगे चूड़ियां तोड़ रही है वो तुम्हारे लिए ठीक है हैं सच्ची हाँ शट अप मंजोत सिंह पिछली बार आप बाबा जी से बहुत सारे सवाल पूछे आपने कि ये हो पाएगा प्लीज करवा देना प्लीज इस बार और पिछली बार का दिल भी टूट गया था तो आर यू लाइक द सैड कैरेक्टर या फिर यार ऐसे तो मत बोलो आई एम सॉरी मैं जस्ट पूछ रही हूं लोग हंसते हैं मेरे डायलॉग्स पे यार आप बहुत हॉट लग रहे हो ये महबूबा वाले गाने में बाय द वे फियर्स लुक्स दिए आपने थैंक यू सो मच सुन लिया तुम तीनों ने हॉट लग रहा हूं मैं एंड ऐसी बात नहीं इस बार भोली जी ने टाइम ही नहीं दिया कि मैं लड़कियों पे ध्यान दूँ इन्होंने बस पकड़ लिया हमें और मैं जस्ट बाबा जी से प्रे कर रहा हूँ कि बस हमें भोली जी से बचा लो तो भोली जी खुद मैं ट्राई कर रहा हूँ कोई लड़की नहीं तो एंड में भोली जी से मैं बात कर लूँगा वो फ्री हुई अगर चूचा ने छोड़ दिया उनको जी ठीक क्या करें और आपने इनको लग रहा है भोली नहीं द्रौपदी है जो भी गैम्बलिंग करेगा वो ले जाएगा ऐसा नहीं है ब्रो अब आप हमें छोड़ ही नहीं रहे हो तो क्या करें बताओ थ्री इडियट्स कितनी बार देखी है आपने मंजू जस्ट जनरली आस्क तीन बार दैट्स नाइस बहुत बहुत है ना बहुत है फिट्स वेल मैंने वैसे अभी लाइफ में बहुत कुछ देखना है प्लीज पुलकित यू आर लाइक द फुकरा सुल्तान यू आर लाइक द कैप्टन ऑफ ऑल फुकरास मतलब ऐसा लगता है यू आर द लीडर ऑल वट एवर दहशत दैट हैपन्स ऑन द सेट्स या फिर जितने भी प्रैंक्स होते हैं या वट एवर हैपन्स इज कंडक्टेड बाई यू ऐसा जो रोल है उस हिसाब से ऐसा लगता है डू यू वॉन्ट गिव आउट मे बी अर ब्रीफ इंस्टेंस ऑफ वट एग्जैक्टली हैपन ऑन द सेट्स ऑफ फुकरे एंड वॉट द ऑडियंस हुज लुकिंग फॉरवर्ड टू फुकरे रिटर्न्स वॉट शुड दे बी एक्सपेक्टिंग आउट ऑफ यू गुड इवनिंग एवरीबॉडी सच अ स्वीट बॉय 10 पॉइंट्स फॉर हिज डिसिप्लिन सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चन मुझे मिला है कि सेट पे कुछ ऐसा बताइए जो इंटरेस्टिंग हुआ राइट वी हैड अ लॉट ऑफ फन ऑन द सेट्स और दिस वन हैज सो मच ऑफ मैडनेस वी आर रनिंग अराउंड हमारे पीछे पब्लिक पड़ी हुई आप लोगों ने देखा अभी ट्रेलर सो द स्टेक्स आर मच हायर द डेंजर्स मच मोर डेंजरस एंड इट्स मच मोर फन सो पहले 15 दिन जब हम शूट कर रहे थे हम सिर्फ ए पॉइंट से बी पॉइंट तक भाग रहे थे पूरी फिल्म में And we thought we were actually shooting a thriller instead of a comedy for the first 15 days, right? And we were breathing in, and we were actually... लगा ये मिल्खा का sequel है. So, if all of us are looking fit in the movie, it's only because he's written it that way. कि ये लोग मोटे होकर भी आएं, तब भी ये लोग fit ही दिखेंगे picture में. But it was a lot of fun. That is very, very evident. It explains through the entire trailer. And we're looking forward to the 15th of December. Sorry, what are you saying? कुछ कहा आपने थैंक यू सच अ स्वीटी ओके हमारी लव स्टोरी बाद में विशाखा सिंह पिछली सो बेसिकली यू नो हमें शायद ऐसा लग रहा है कि मे बी आपकी शादी का सीन है वी डोंट नो इट इज इट रियली योर शादी आर यू ब्रेकिंग हार्ट्स इन दिस फिल्म आल्सो व्हाट एग्जैक्टली इज द सीन सी वेल ऑल आई कैन टेल यू इज दैट डोंट अज्यूम कि नीतू की शादी जफर से हो सकती है इट कुड बी विद लाली आल्सो लाली बेबी अकाउंट्स पढ़ी है मैंने तो नो बिकॉज़ आई एम जस्ट थिंकिंग व्हाई इज नीतू स्टिल विद जफर बिकॉज़ फर्स्ट फिल्म नो हु सेज फर्स्ट पार्ट में जफर हैड हिज प्रायोरिटीज वेरी स्क्रूड अप इट वाज ऑलवेज म्यूजिक या मैं तो ही वुड से म्यूजिक अ पार्ट 2 में इट्स भोली या मैं व्हाट डू यू वांट टू से टू दैट अली तू बेवफा है और क्या बोलूं मैं talking about Manjot and you hooking up that's pedophilia yaar matlab bachcha hai abhi usko chhod do bachcha hu main Ali Fazal we've got a question for you Fukrey Returns mein aisa lagta hai aap sabse seedhe hain sabse bhole hain main 4 saal se seedha hi hu bas mera sabse bada award is film mein ye tha ki I did not have to play the tuntuna I am very happy I don't care about anything else aur isme inka hairstyle bhi different hai ha So, it was fun. Yeah. I'm glad. Thank you so much. Pankaj sir. Pankaj Tripathi sir ne is pure saal itni kamal ki filmein di hai. And I've already said this to you. You've been brilliant. Thank you so much. Itna entertainment mila hai na aapse.
Bareilly ki barfi, there was Newton. So now I want to ask you, with this film, obviously expectation badhte chale ja rahe hain. जी. तो जितने सारी ऑडियंस हैं जो आपको बहुत बेइंतहा मोहब्बत आपके साथ प्यार करती है कि ये आदमी तो हमें एंटरटेनमेंट जरूर देगा. व्हाट डू यू वांट टू टेल देम? बस दूंगा. ये भी बता दीजिए क्या आते है. है बहुत कुछ है बोलने से ज्यादा देखने वाला है. दूंगा ही में सब है. That was Fukrey Returns, guys. Of course, the Q&A is open for the media personalities as well. So anyone who's got a question, can you please raise your hand and then these guys will answer your questions if they feel like, because it's a democratic nation. No, they will. Yeah? Yeah? Okay. Anyone? Kuch nahi puchna. Nah, ma'am. Ji. Ek haath. Mic hai aapke paaju mein. Hello. Mujhe ye puchna hai ki jaise aapko 4 years ke baad aaye ho, फुकरे लेके, तो उन फुकरों में और आज के फुकरों में क्या फर्क है? मैं हॉट हो गया हूँ पहले से, जैसे उन्होंने बताया. बाकी इनसे पूछ लो. फुकरों में कोई फर्क नहीं है. उनकी दुनिया सब सेम है, फुकरे भी सेम है, उनकी हरकतें भी सब सेम है. बस कहानी में नए ट्विस्ट हैं, तो उसी तरीके से कहानी आगे बढ़ रही है. फुकरे सब सेम है, मतलब फुकरे बदल गए तो मतलब समझो सारा फ्लेवर, सब फन, सब कुछ बदल गया. एक क्वेश्चन और. हाँ जी. जो नागिन ने काटा इनको, हाँ जी, उसका असर कम हुआ कि नहीं हुआ? ये तो आपको चूचा ही बताएगा. नहीं, बस इतना कहना चाहूंगा, जब काटा तो बहुत दुखा और असर तो हुआ है, क्योंकि काफी सारी चीजें हुई हैं और असर काफी हुआ है. okay. और बड़ा अंदरूनी तक असर हुआ है जो अभी तक नहीं दिखला है. सो यार, मैं प्रे करूंगा कि किसी को भी कभी कोई नागिन ना काटे. पिक्चर में तो दिखेगा ना? हाँ हाँ, बिल्कुल दिखेगा, बिल्कुल दिखेगा. मैं लाइव नहीं अभी दिखा सकता, थोड़ा मुश्किल है, लेकिन पिक्चर में जरूर दिखेगा. ओके. Anyone can answer this question. Hello? Hello, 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 hello. Right here. So, what is the mystery behind that snake, tiger, or whatsoever that animals are? It's a film for wildlife preservation. You know, it's so important now. You know, we are losing forests and they're endangered species. So, hum is film ke through hum kehna chahte hain, tiger ko mat maro, saamp ko mat maro. Saamp ko doodh pilao. Isse pehle ki tiger zinda ho, hum tiger ko zinda rakh rahe hain. Is prequel to Ritesh here, Justin from PTI. Ritesh, the film is coming, I think, after Padmavati and before Tiger Zinda Hai. Don't you feel it will get sandwiched between the two? The meat in the sandwich is always tasty, no? So. Oh, no, but quote of the year. Yeah. No, but then do you have some apprehensions with regards to two big films coming before and after? Okay. No, I'll tell you why. I would have been apprehensive about it if we had not thought this through. It has been something we've been deliberating for quite some time. But looking at the genre of the film, so I know what Padmavati looks like. Okay, so it's massive. It's going to, inshallah, do very well and people will love it. Then you have Tiger. So I think what is happening is it's a festive period, it's a holiday period, it's a completely different genre. Now, if, for example, if Golmaal was coming, I would think that, okay, fine, it's a similar genre, it's funny, and it's going to attract. So there is, I think during those 3 weeks, which is over Christmas and New Year's, there are a lot of footfalls in the cinemas and people want an alternate screening. So they're not only going to watch one film. So if they have a good film, which is a different genre, they're going to watch both. So I feel, and that happened on Diwali, you saw two films doing extremely, Superstar also did very well, so did Golmaal. So I think there's enough room. We are coming 1 week before that film and we are not aspiring to go on a large screen release like Tiger would or Padmavati. They'll go to 4,000, 5,000 screens. We have no such ambition to go so wide. And I think staying true to what part one did and the love it got, I think we'll have an audience for this film. Would you like to go, would you go and watch it after seeing the trailer? I'll definitely have the meat. There you are. I think somebody Hello, Pulkit, hi. Mera question Hello. Aap se hai. Pulkit, aapka jo poster hai, uspe tagline hai, going wild. Yes. So in real life, aap kabhi wild hue hain? Every, my mom is here though. Every night.
I'm very wild. Seriously? He goes to sleep at 8:30 with wild thoughts. Yes. Okay, Richa, आपसे भी question है. हमने trailer में देखा है एक scene में आप नागिन dress में हैं. तो भोली पंजाबन जो सबको अपने इशारों पे नचा रही है क्या उसको भी कोई नचा रहा है? नहीं नहीं मैं वो टीवी सीरियल के लिए ऑडिशन करने गई थी नागिन नागिन शो है ना बहुत पॉपुलर तो मैं उसके लिए फिल्म में उसके लिए ऑडिशन करने जाती हूँ जेल से निकलने के बाद मुझे काम नहीं मिलता मेरे धंधे वंदे बंद करा दिए इन्होंने तो मैंने कहा नागिन सीरियल बहुत पॉपुलर है इसलिए मैं नागिन गेटअप में आई थी सच्ची अब तो वी हैव हर्ड मोनी रॉय इज आल्सो नॉट देयर सो शी इज गोना बी देयर ना क्या हुआ सब डर गए क्या वो शर्मा गई पीछे वो पूछ लो यार क्या बोल रहे हो अरे संजीव नहीं हाँ पकड़ो पकड़ो हाय रिचा फुकरे रिटर्न्स है क्या क्या फुकरी चीजें करते हैं ये सब लोग ये इतनी अच्छी आवाज से आप इतना शर्मा रही नहीं मैं बिल्कुल नहीं शर्मा रही थी मैंने संजीवनी को बुलाया था वो माइक लेकर आ गई फुकरे रिटर्न्स में हम लोग मैं करवाती हूँ ये बेचारे क्या करेंगे खुद से तो थोड़े स्कैम वैम करवाती हूँ अब क्या है हमने नए नोट यूज़ किए शूटिंग में पुराने मिक्स तो ऐसे ऐसे काम किया हमने फिल्म के अंदर स्कैम है ये लोग फंसते हैं रिस्क मुझ पर नहीं आना चाहिए इस बार जो आपने ट्रेलर में देखा उसके अलावा भी फिल्म में मैं कहूँगी एक बड़ा सरप्राइज़ है तो वो अभी रिवील नहीं कर सकते डायरेक्टर साथ ही में बैठे हैं बट इस बार मुझे लगता है कि इट्स मच फनियर ग्रेट ऑल द बेस्ट थैंक यू वी हैव वन लास्ट क्वेश्चन एंड देन आफ्टर दैट वी विल जस्ट डू द फोटो ऑप वन लास्ट क्वेश्चन प्लीज हाय रिचा जी हाय कैसे हो ठीक शुरू किया तुमने अपना टीवी चैनल आप मैंने बोला था ना आप स्पॉन्सर करेंगी तो हम स्टार्ट करेंगे सपने देखती हैं आप सपने सपने देखती हैं आप जी देखती हूँ तो अगर पूरे होते हैं आपके और किस तरह के सपने देखती हैं आप एक मेरा एक सपना था कि फुकरे रिटर्न्स ब्रिग लिख दे रितेश प्रोड्यूस कर दे और फिल्म बन जाए वो आज आप सबके सामने पूरा हो रहा है ओरिजिनल कास्ट के साथ जो कि आपने देखा है बाकी सब फिल्मों में कई बार चेहरे बदलते रहते हैं एक दो चेहरे सेम रहते हैं यहाँ पे हर एक किरदार सेम है और आप बिल्ला हलवाई तक बिल्कुल सेम है वो इसको वैसे ही टॉर्चर करने वाले हैं तो ये मेरा एक बहुत बड़ा सपना है जो पूरा हो गया जी पंकज जी आप बताइए आप जो भी एक्टिंग करते हैं आप अपनी छाप छोड़ जाते हैं तो किस तरह का किरदार करेंगे आप और क्या कुछ धमाका करने वाले हैं यहाँ पर फुकरे रिटर्न्स पर वही छाप छोड़ दूंगा फिर पंकज सर के पास चार शब्द हैं जो बिल्कुल आप कार्बन होता है ना दो पन्नों के बीच में जो लगाते हैं उसका काम है छाप छोड़ना ऊपर का मार्क नीचे कर दे तो मैं फिल्म दर फिल्म पिछले फिल्म का मार्क अगली फिल्म में दे जाऊंगा ये वादा है विशाखा जी बहुत लंबे टाइम के बाद दिखाई देती है हमने आपको फुकरे में देखा था देना फुकरे रिटर्न में मतलब मैं सिर्फ एक्सेल एंटरटेनमेंट के साथ ही काम करती हूँ तो ये लोग हर दो तीन साल में मुझे बुला लेते हैं मैं आ जाती हूँ अली जी आप बताइए बाल वाल कटा लिया आपने कोई खास वजह सबकी खबर है मिल गया मुझे थोड़े पैसे कमा लिए हेयर कट ले ली आई डोंट नो व्हाट्स योर क्वेश्चन पूछो कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस नागिन के साथ में और लोगों के साथ में अच्छा था बहुत अच्छा था इट वाज नाइस इट वाज वेरी नाइस मजा आया हम लोग एक्चुअली क्या था ना कि दिस वॉज लाइक वी यूज टू या इट वॉज लाइक इट वॉज नॉट लाइक अ रियूनियन क्योंकि हम लोग तीन साल एक दूसरे से मिले हैं जुले हैं अब काफ़ी चिल किया है इट वॉज लाइक अच्छा यार वो फ्राइडे को शूट शुरू हो रही है लेट्स गो लेट्स हैव फन रितेश जी एक आखिरी सवाल हम ऐसा माने कि अब चार साल के बाद आपकी फुकरे रिटर्न आई है तो अब ऑक्टोपस ऐसी भविष्यवाणी करे कि या हम मीडिया वाले ऐसी भविष्यवाणी करें कि 2022 में आप फुकरे 3 लाएंगे आप भले करिए लेकिन वो ट्रू होगा कि नहीं वो तो मृगी बता पाएंगे बट ऑफकोर्स अगर आपको ये फिल्म भी बहुत पसंद आई एंड वी कैन थिंक अगेन ऑफ अ स्टोरी बिकॉज अगर आपको ये पसंद आएगी तो ही विल बी एबल टू मेक द थर्ड पार्ट ऑफ इट बट ऑफकोर्स इट्स कैरेक्टर्स विच एक्सेट पीपल लव दे वॉन्ट टू सी मोर ऑफ देम वी शुड कंटिन्यू डूइंग दैट एज लॉन्ग एज
organically the story can be told forward. But it shouldn't be forced. Ki yaar hame ek third part banana hai, just for the heck of it, make it. No. I don't think that should be the agenda of anybody. I think it's a franchise which can keep going. We will take it. Richa, you want to ask something to him? Main bol rahi thi tu mujhe bahar mil lo. Hum to roz hi milte hain. Yeah, I think somebody else also. Yeah, I think let them ask 2-3 more questions. All right, go for it. Somebody needs to give her a mic. Express. Express sunai diye. Express. Ha, ji, mic aa gaya pehle aap. Hi, I'm Priyanka. So, we've read that you will be starting shooting of your next Hollywood project. So, if you could talk about it a little bit. I'll lose the project if I talk about it. But I'm really excited. I'm very excited. I've just finished one. So, you know, we've just had a wonderful release. Not here, but... Is it true that it's a biopic? Yes, it is. Yes, it is. Thanks. Hi, Runa. Here. Hi. इसमें बहुत सारे लॉटरी की बात हो रही है. आप लोगों में से कितने लोगों ने लॉटरी खेली है एक्चुअली और हारे या जीते हैं? ओके. मैंने दिवाली मेले पे सिर्फ लकी 7 खेला है. सबने जिंदगी की लॉटरी खेली है. एक्टर बनने के सोचा वो बहुत बड़ी लॉटरी है. मैंने एक्टिंग करना, मैं बचपन में लोगों को देखता था लॉटरी खरीदते थे तो मैं छुप के जाके 5 रुपए की लॉटरी 10 रुपए की लॉटरी ऐसे खरीदता था. मेरी मम्मी यहाँ बैठी है, रोज चप्पल पड़ती थी मुझे उनसे. एवरी टाइम डिड यू एवर विन इट? तो जूते पड़ते थे, फट जाती थी लॉटरी की टिकट. चेक करने की थोड़ी मेरे में होती थी हिम्मत. एनी मोर क्वेश्चंस? पुलकित जी, फुकरे रिटर्न के लिए एक्साइटेड है या टाइगर जिंदा है के लिए? चुपके चुपके क्यों बोल रहा है? देखिए, आई विल बी वेरी एक्साइटेड व्हेन फुकरे रिटर्न का ओवरफ्लो गोज इनटू टाइगर. आई विल वेरी एक्साइटेड. हम भी सपने देखते हैं यार, तुमने सपना पूछा ना. हेलो, सारी फिल्में चलनी चाहिए ना, मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा भिड़ाते क्यों फिल्मों को. हेलो, आईपीएल थोड़ी ना. पूछो पूछो और पूछो. हेलो, मेरे दोस्त की फिल्म है. आई वुड लाइक टू विश हिम ऑल द बेस्ट. अली इज माय वेरी क्लोज फ्रेंड. टाइगर जिसकी फिल्म है, सो एवरी फिल्म शुड वर्क. या हेलो, या रिचा ओवर हियर. या आपने पहले भी संजय लीला भंसाली के साथ काम किया हुआ है, तो आपका क्या टेक है ये पूरे पद्मावती के जो कंट्रोवर्सी हो रही है उस पर? क्या कंट्रोवर्सी? पद्मावती के लेकर जो कंट्रोवर्सी हो रही है अभी. पहली बात तो मुझे आपको बताना पड़ेगा क्या हो रहा है, क्योंकि हम लोग अपनी फिल्म में मसरूफ हैं जैसा कि होना चाहिए. ओके, ऋचा, पद्मावती के खिलाफ प्रोटेस्ट किया जा रहा है हर जगह, हर सिटी में. बिना फिल्म को देखे करनी सेना एंड ऑल बहुत ही ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहा है. क्या आपको लगता है लोगों को इतना जजमेंटल होना चाहिए फिल्म को लेके? मुझे ये लगता है कि पार्ट है. अच्छा, मैं जो भी कहूँ वो मुद्दा बन जाएगा, तो मैं प्यार से कहती हूँ विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, मैं भी हिंदू हूँ और मुझे नहीं लगता इतना कच्चा होता है धर्म कि एक पिक्चर से टूट जाए. और मुझे लगता है कि हिंदुस्तान की खासियत ये है कि हम डेमोक्रेसी हैं, तो पिक्चर देख लें उसके बाद कुछ ऑब्जेक्शंस हों तो, क्योंकि हमारे देश में एक बॉडी है जो फिल्मों को सर्टिफाई करती है, तो वो पहले अपना काम कर चुकी है. और मुझे अपने फेथ, अपने कल्चर, अपने ट्रेडिशन में इतना विश्वास है कि वो 2 या 3 घंटे की पिक्चर से हिलेगा नहीं. बस थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. रितेश सर, ओवर हियर. Russell from Movie Fight. Yes, Fukrey Returns, the trailer is looking amazing. We are looking forward to see it. Speaking about sequels, what are our Excel's plans on Dawn 3? I was waiting that nobody asked this question. So, the plans on it, like I said, any sequel or prequel or a third part of a franchise film, Dawn is again a character now. And I know how important it is, because if I put the trailer of Fukrey on my timeline, I have only people asking me, Dawn 3 kab banayega? So I understand that even I am eagerly awaiting, but I think we need to find the right script. Are we going to make it? Yes. When we are going to make it? Soon. But when, I don't know exactly. Like if you tell me ki yaar banegi ab banegi, but we are on due course. We have started thinking very seriously about it and we are toying with the idea. And I think we need to just justify that character. We will make it, and hopefully, like I said, it'll be soon, but I have no more information to give you.
Will Farhan be directing it also? Like I said, I have no more information to give you on that film. Thank you so much, guys, for asking very, very valid questions and some very, very, thank very you. Valid thank questions. Can I please ask Anurag Bedi, the head of Zee Music Company, to come on stage so that we can have a photo op with the entire cast, the producers, the producer, and the director of the film. Yeah, we'll get them also, but they'll be a separate thing. Come, come, come.